सूखा खांसी हो, खराश हो या टॉन्सिल बढ़ गया हो, किसी भी प्रकार के गले में दर्द हो तो यह काढ़ा बना के पी सकते हैं। इसके लिए 1 गिलास पानी, 10 से 12 तुलसी पत्ते, 8 से 9 काली मिर्च, 1 इलायची, 1 लौंग, 2 चम्मच चीनी और थोड़ा सा चाय पत्ती, 1 अदरक के टुकड़े को कूट के अच्छे से डालेंगे और उसको 10 से 15 मिनट तक अच्छे से बॉईल करेंगे। बॉईल करने के बाद इसको छान लेंगे। छानने के बाद से इसमें हम 1 चम्मच घी मिलाएंगे। इससे हमारे गले में जो भी खराश हो या सूखा खांसी हो, जो भी ड्राइनेस हो, वो बिल्कुल आराम मिलता है, बड़े रिलीफ मिलता है।